खुशामदीद कहते हैं वापस जनाब आपको FM 101 चुन इन बनबाब मी का आर्च अफसर चौधरी वक्त हुआ जाता है 7:47 और बुध का दिन है 8 सितंबर 2021 आज की तारीख है। अभी एक कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं 05111000011। अस्सलाम वालेकुम। ओ कॉलर का मूड ही नहीं है बात करने का। वन मोर। अस्सलाम वालेकुम। नॉक नॉक। आज क्या हो रहा है? इट्स ओके। 05111000011। अस्सलाम वालेकुम कॉलर। अस्सलाम वालेकुम कॉलर। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। कॉल मिल चुका। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? जी मैं मैसेज देना चाहूँगा आज के जो टॉपिक है उसके रेफरेंस। हम आज बात कर रहे हैं कि लोगों को मोटिवेट कैसे किया जाए। हेलो जी सुन रही हूँ आपको, बोलिए। ऐसे बिल्कुल भी मत करें मोटिवेट। ऐसे कौन मोटिवेट होगा जैसे आपने किया है? जो तेरे मेरे $05111000011। अस्सलाम वालेकुम कॉलर। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि जल्दी से है और कुछ नाम देना। अरे खुश आमदीद। कैसे हैं आप? अल्लाह का बड़ा करम है, अल्लाह का एहसान है। आज सुबह आपकी खूबसूरत से बहुत शुक्रिया। कहाँ गायब कहाँ हो जाते हैं आप? कल भी एक लिस्टर ने पूछा था कि आप गायब हो जाते हैं। आपको मेरी आवाज़ आ रही है? इस वाली प्रॉब्लम की आंखों में आंखें डाल दी है। मतलब कैसे? मतलब मेरे लिस्ट की कॉल मुझे रिसीव नहीं हो रही है। What is this? अस्सलाम वालेकुम कॉलर। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। जी मैं आपको आगे प्रोग्राम चेंज कर दिया। ठीक हो गया। वो वहाँ का आ रही है। अब पता है सुबह हम से जाते हैं 8 बजे। अब ये प्रोग्राम को हम मतलब सुनते हैं क्लास 7 से 20 में सारे प्रोग्राम आ जाते हैं और इस टाइम में बताए अगर मालूमात को न्यूज़ जैसे आप सुबह से मिलती है इतना अच्छा लगता है। हाँ जी, आपको मैं एक और तरीका बताती हूँ। आप www.radio.gov.pk पर जाएंगे, ठीक है? मेरे पास नेट नहीं है ना, मैं बस ये कि आप उनको मैसेज सुनिए और जो आपके यहाँ तरफ वगैरह करती है वैसे आपको उनको ये गाइड करवाएं कि 7 बजे जैसे जितना वो होते हैं जो प्राइम टाइम में अब सारे प्रोग्राम आ रहा है, पता है ना कोई दिन है ना कुछ है और उर्दू लैंग्वेज में भी नहीं है। मैंने आपकी कंप्लेन तो उर्दू लैंग्वेज के लोग होते हैं ना, ज्यादा हर जुबान के लोग उर्दू समझते हैं, चाहे पंजाबी हो, पठान हो, गुजराती हो। बिल्कुल टाइम थोड़ा सा ख्याल रखिए कि प्राइम टाइम में उर्दू प्रोग्राम रखिए या फिर इंटरनेशनल लैंग्वेज हो। सही कह रहे हैं आप। मैंने आपकी कंप्लेन तो कर दी थी लेकिन फिर मैं दोबारा से एक दफा कर दूँ। और चैनल पे आ रहे थे, ऐसी बात नहीं है। हम कितने शौक से ये फिल्म करते हैं, क्या वजह है? कोई तो वजह होगी। अगर से हमें वहाँ से प्रोग्राम ना सुनने को मिले सही कह रहे हैं आप, बिल्कुल ठीक बोल रहे हैं। मैं कोशिश करती हूँ कि आपकी कंप्लेन को जो
बिल्कुल बिल्कुल, और मेरे लिए ये एक शॉकिंग चीज़ थी ऑन अक्टूबर। मेरा आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और बहुत मोटिवेशन आपने दिया। लास्ट में मैंने कहा थोड़ा सा सबक आपसे सुना देते हाँ जी, ज़रूर ज़रूर ज़रूर। हम तो सभा दो चीजें बड़ी अहम है हमारी लाइफ में कि बुरी हम तो आप हमारे की कोशिश यही होती है कि एक अगर कभी कभी मुसलमान है कि अगर कोई आपको बुरा कहता है तो आपको गुस्सा लग जाता है तो आप समझे वाकई होते हैं बुरा कहने पे बुरा नहीं बनाना। सबसे अहम बात है आपकी बात से एक बात निकाल कर बात करना चाहते हैं एक बहुत बड़े अधिकार से कि आपकी पसंदीदा स्कूल कौन सी है तो वो अगर वो हकीकत में बना ऐसे में पूछा कि आपको फलां पे सरदार की आवाज मिला, फलां पे निगार आवाज मिला आपको और फलां वजह से आई ये फिल्म कामयाब हुई जो सुनते रहे ऐसे के लिए उनको करवाते हैं कि आप फिल्म बातों की किताब बनवा देंगे सारी लेकिन आपने ये पूछा है कि आपकी सबसे बेहतरीन है। अगर मैं कहता हूँ कि फलां मेरी सबसे बेहतरीन है तो मेरी स्ट्रगल का अमल बन जाएगा, मेरी स्ट्रगल खत्म हो जाएगी। बल्कि अगर मैं कहता हूँ कि मेरी थोड़ी सी कमी रहेगी है तो उससे अगली दूसरा बेहतर बनाने की कोशिश करता हूँ। ये अक्सर बदली है ना कहा गया है शराब को कहा गया, नया को कहा गया, खाला को कहा गया, बल्कि समंदर कहा गया। समंदर भी किनारे नहीं होते तो हमने इन हासिल करने के लिए आगे से आगे बढ़ना है। जब हम एक तो जरूरी मैंने टोटल एक मुकम्मल कर दिया है तो हमारी स्ट्रगल का अमल है हमने अपनी 5 साल की किताबें मेरी लाइब्रेरी में तो मैं ये जरूर कह सकता हूँ मैंने सारी ये किताबें पढ़ ली है मेरे फ्रेंड के मुताबिक किताब। अच्छा आजकल पता है क्या इंटरनेट के दौर आ गया ना, रमजान भी तो आपको सीखने की करके आगे चलना है तो आप बेहतर से बेहतर अपने आप की बना सकते हैं। अच्छा मैं एक बात करना चाह रही थी, आजकल क्या हो रहा है इंटरनेट का दौर आ गया तो हम ज़्यादातर मोबाइल पे या फिर अपने लैपटॉप पे डिपेंड करते हैं। हम वो बुक्स छोड़ चुके हैं, लाइब्रेरी छोड़ चुके हैं, हमें बुक्स का पता ही नहीं है कि कौन सी बुक रीड की और कौन सी नहीं की, सिर्फ इंटरनेट की दुनिया में छूट गया है। आप यहाँ पर हमारा कसूर है हमारे बड़े बुजुर्ग रहे हैं तो हमने किताबों को अपनी यंग जनरेशन के लिए निकालना है। किताबें और लाइब्रेरी जब हम लिखे भी हम दूर होते हैं जिन चीज़ों को हम दूर होते जा रहे हैं अपनी किताबों से हम दूर होते जा रहे हैं। अब देखिए किसी का तो जोड़ना वाला करते हैं किताब को किताब को तो बात से बड़े एक किताबें की अलमारी में किताबें किताबें तो पूरी जगह रखने जा रहे हैं किताबें काम करती जा रही है लेकिन अभी तक हमने अलमारी में किताब चल रहे हैं किताब को आने वाली बच्चों के किताबें बहुत बात बता तो मैं बात कर यहाँ पर जो मेरे पास सेट पड़ा है उस पर एट अ टाइम 4 कॉल्स जो है वो रिसीव हुए, उसमें से बटन दबा के किसकी कॉल पर आ रही है मुझे बटन दबा के वो किस्मत के दायरे में डिपेंड करता है। फिलहाल यहाँ ज्वाइन किया हैदराबाद से और पूरे ज्वाइन करने की कोशिश करेंगे, अमल करने की कोशिश करेंगे।
अभी बात है आपको फॉलो करके आपका न्यूज़ जो है वो हमारे गाँव का करेगा और न्यूज़ की जारी कर रहे हैं। दीवाना कर दे वफाएं तेरी वफाएं परवाना कर दे अदाएं तेरी अदाएं दीवाना कर दे वफाएं तेरी वफाएं परवाना कर दे होश मेरा ना मदहोश हो गया तू तेरा छा गया हबीबी मिलके तुझको मस्त हुआ दिल तू है जज़ाकल्लाह। बारिश में किधर जा मैंने अपने साहब लोगों के घर जाना है। आप जा रहे हैं साहब लोग जी जी किधर है साहब लोग ये सामने है ये जगह। नहीं शबीर हाउस चिकन लाइन है ना आगे जाके। नहीं मैं असल में होता हूँ आर्ट एंड थ्री में उनकी फैक्ट्री है इसकी फर्नीचर की। हाँ एक दिन का बंदा रखा हुआ सेविलियन चौकीदार। जब वो घर 2 दिन जाते तो मैं मुझे फिर सागे तक भेज देते हैं। सिक्योरिटी गार्ड नाइट का डे का जो है अपना सेविलियन बंदा है तो वो महीने में 2 दिन के लिए जाता है तो फिर मुझे इधर भेज देते हैं। सुबह हमारी कंपनी की गाड़ी है ये लेकिन मैं 6 रोड पे रहता हूँ ना मरी रोड पे। मेरे आते थे गाड़ी निकल गई थी तो चलो बारिश है बारिश में ये सही बात है मुझे लगता है एलवीएल से अच्छा नहीं जी बहुत गर्मी थी ना। बस ये चली गई गर्मी चली गई गर्मी हाँ देखो नहीं पिछला ये जी बिल्कुल पिछला हफ्ता बहुत ज़्यादा गर्म था। बहुत ज़्यादा गर्म था इसलिए तो ये लेके आए हैं ना बिल्कुल माशाल्लाह। बारिश को ये पूरा हफ्ता बरसेगी। हाँ ना जी हाँ जब बारिश पूरा हफ्ता बरसेगी तो मुझे पता है बंदा कंबल तो निकालेगा। हाँ अच्छी है आम बंदे के लिए तो सर्दी में नींद पूरी होगी गर्मियों में दिन को भी गर्मी। चलो ऑफिस में होते हैं तो एसी होते हैं लेकिन फिर तो घर में तो एसी नहीं ले होता है। हमारी ऑफिस में इतनी ऐसी है काम करता हूँ मॉनिटरिंग वहाँ पे बड़े बड़े प्लांट लगे हुए हैं। जी बिल्कुल बड़े बड़े प्लांट हैं वो 5-6 लगे हुए हैं सिस्टम को ठंडा करने के लिए और 24 घंटे चल रहे हैं। नहीं वो तो ज़ाहिर है भाई आप जब एशिया 24 घंटे चल रही हो तो मुझे पता है वो कमरा नहीं फ्रिज बन जाता है। जब मैं कोट गर्मियों में भी
ये पहन के जाते हैं ज़ाहिर है आप कंट्रोल रूम में होते हैं तो उनको बचाने के ये लिए। भाई यहाँ पे मुझे साथ देना मेहरबानी से दाखिला आपको खुश रखे, बड़ी मेहरबानी। बड़ी मेहरबानी भाई इधर इधर आप। हाँ बस इधर उतार देना, मेरे सामने घर है जज़ाकल्लाह भाई, अल्लाह आपको खुश रखे। मेहरबानी।
कैसी हमारे को ठीक ठाक टाइम स्टाइल करें और इसके बाद हमें ज्वाइन करेंगे इस कॉल से और जब आप कॉल बेशक था जब आप रिजल्ट काफ़ी अच्छा है और कॉल के लिए आपको एक ट्रैक की जानकारी दे सकते हैं। ट्रैक के ठीक उस पर मेरे साथ कुछ मेहमान मौजूद हैं। मेहमान का ताल्लुक आपको उस ट्रैक के उसी बात करते हैं।